क्या आपने भी अपनी नानी के घर जाके इतने सारे खर्चे किए कि उन्होंने आपको अगली बार बुलाया ही नहीं? तो यार जहाँ पर मेरा नानी घर था ना, उसके पीछे ही बाजार था और इसी बात की वजह से मैं अपनी नानी घर ना भाग के जाता था। फिर जब मैं 10 साल का था, मैं और मेरे दोनों कजन ना नानी से पैसे मांग लेते थे। पर यार मैं जितने नानी से पैसे मांगता था ना, नानी मुझे उसके दुगने देती थी। वहीं पे मेरे कजन को बड़ी मुश्किल से मिलते थे और फिर पैसे लेने के बाद हम चले जाते थे हमारी घर के पास वाली दुकान, और वो दुकान हमारे लिए जन्नत होती थी क्योंकि वहाँ पे ढेर सारी चॉकलेट, जेली वगैरह सब कुछ था। वहाँ जाके तो मेरी जेली फेवरेट होगी, इसलिए मैंने आज इसकी ड्रिंक बना दी।